السلام عليكم ورحمة الله وبركاته السلام عليكم ورحمة الله وبركاته إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والسابقون الأولون من المهاجرين والأنصار والذين اتبعوهم بإحسان رضي الله عنهم ورضوا عنه وأعد لهم جنات تجري تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا ذلك الفوز العظيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي اللهم لا حول ولا قوة إلا بك لائق صد احترام صدر کانفرنس اسٹیج پر موجود مؤقر و محترم علماء اکرام بزرگ حضرات نوجوان ساتھیوں اور پردہ نشین خواتین اسلام یہ اللہ رب العالمین کا فضل ہے یہ اللہ تعالیٰ کا احسان ہے کہ اللہ تعالیٰ نے مجھ طالب علم کو آج آپ کے چار روزہ کانفرنس کے دوسرے دن بھی آپ سے مخاطب ہو کر کچھ باتیں کہنے کی توفیق دی ہے میں اللہ تعالیٰ سے دعا کرتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ مجھے حق کہنے اور ہم سب کو حق سن کر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے آمین برادران اسلام مجھے جس موضوع پر بولنا ہے وہ موضوع وقت کا انتہائی اہم اور نازک موضوع ہے مجھ سے پہلے کے خطیب نے آپ کے سامنے صحابہ اکرام رضی اللہ عنہم کے حقوق کے تعلق سے بات کی انہی حقوق میں انہوں نے ایک حق یہ بتلایا کہ مشاجرات صحابہ کے تعلق سے ہمارا موقف کیا ہونا چاہیے تو انشاءاللہ آج آپ کے سامنے مشاجرات صحابہ اور اہل سنت والجماعت کا موقف کیا ہے اس پر کچھ باتیں رکھی جائیں گی لیکن اس سے پہلے پھر سے گزارش کرتا ہوں کہ اگر آپ کے سامنے کوئی دعائیہ کلمات کہی جائے تو کم از کم آمین کہنے کی زحمت گوارا کر لے اگر نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا نام آئے تو صلی اللہ علیہ وسلم کہہ لے اور جب میں کچھ پوچھ لوں تو آپ برائے کرم اس کا جواب دیں چلیے عنوان ہے مشاجرات صحابہ سب سے پہلے ہم یہ جان لیں کہ صحابی کسے کہتے ہیں صحابی کسے کہتے ہیں لوگوں نے ائمہ اکرام نے اور محدثین نے اپنے اپنے اعتبار سے صحابی کی تعریف کی ہے جو ہمیں ان کی کتابوں میں ملتی ہے لیکن صحابی کے تعلق سے کہ صحابی کسے کہا جائے سب سے بہترین
और जामे तारीफ अगर किसी ने की है तो हाफिज इब्ने हजर अस्कलानी रहमहुल्ला ने, बड़ी मशहूर किताब है अल इसाबा फी मारिफतिस सहाबा, वहां हम देखें तो हाफिज इब्ने हजर का ये कौल मिलता है। आप कहते हैं कि अस्सहाबियो मन लकी नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मुमिनन बिही व मात अलल ईमान औ मात अलल इस्लाम, सहाबी वो है जिसने नबी से इस हाल में मुलाकात की कि वो ईमान वाला था और जब उसकी मौत वाक़े हुई तो वो ईमान या इस्लाम की हालत में ही फौत हुआ। ये तारीफ दुनिया के अंदर सबसे जामे और बेहतरीन तारीफ और अहले सुन्नत वल जमात के नज़दीक सबसे मोतबर तारीफ है सहाबी की कि जिसने ईमान की हालत में नबी से मुलाकात की और जब उसकी मौत हुई तो वो ईमान पर बाकी था, यानी जिसने ईमान की हालत में मुलाकात की और बाद में वो मुर्तद हो गया नबी की वफात के बाद वो सहाबी नहीं हो सकता। जिसने ईमान की हालत में मुलाकात की और नबी के बाद वो मुर्तद हो जाए वो सहाबी नहीं है। और ऐसे ही वो शख्स जिसने जाहिरी तौर पर ईमान का ऐलान किया लेकिन नबी की मौजूदगी में या नबी के बाद उसने अपने निफाक और मुनाफिकत को जाहिर किया वो आदमी भी सहाबी नहीं हो सकता। सहाबी वो है जिसने ईमान की हालत में नबी से मुलाकात की और उसकी जब मौत हुई तो वो ईमान और इस्लाम पर था। बात समझ में आई सबको? सहाबी किसे कहते हैं, किसे कहते हैं भाई जी, किसे कहते हैं? और मौत भी ईमान की हालत में हुई हो, इतनी बात तो करीब करीब सबको समझ में आई। अब दूसरा लफ्ज है मुशाजरत। ये मुशाजरत क्या है? शेख ने आपके सामने मुख्तसर बात रखी, अल्लाह ताला शेख मोहतरम को जजाए खैर दे। देखें सहाबा इकराम रदियल्लाहु अन्हुम ये इंसान है, फरिश्ते नहीं है। सहाबा क्या है? इंसान है, फरिश्ते नहीं है। और सहाबा इकराम रदियल्लाहु अन्हुम मासूम अनिल खता भी नहीं है कि उनसे गलतियां और खताएं ना हो। सहाबा ना फरिश्ते हैं और ना ही मासूम है। बशरी तकादे के मुताबिक उनसे भी गलतियां हुई, यानी बाहिमी इख्तलाफात हुए, आपस में चपकलिशें हुई, लड़ाइयां और झगड़े हुई, लेकिन उसके लड़ाइयां और झगड़े हुई, इन सारे बातों को मुशाजराते सहाबा का नाम दिया जाता है कि सहाबा की आपस में जो तल्ख कलामी हुई, आपस में एक दूसरे से जंगें हुई, लड़ाइयां हुई या बाहिमी इख्तलाफात जो थे उसे मुशाजराते सहाबा कहा जाता है। तो आइए अब हम देखते हैं सबसे पहले कि जब सहाबा में मुशाजरत हुई, आपस में मुआमलात बिगड़े, उसके बावजूद अल्लाह ताला ने और अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सहाबा के फ़ज़ाइल, सहाबा की तारीफ किन अल्फाज में की है? सबसे पहले हम और आप कुरान मजीद की तिलावत करें। कुरान मजीद सूरह तौबा की आयत नंबर 100 में अल्लाह ने फरमाया والسابقون الاولون من المهاجرين والانصار والذين اتبعوهم بإحسان رضي الله عنهم ورضوا عنه واعد لهم جنات تجري تحتها الانهار خالدين فيها ابدا ذلك الفوز العظيم। अल्लाह ताला ने इस आयत के अंदर तीन जमातों का तज़किरा किया और अल्लाह ने दो खुशखबरियां सुनाई है। सूरह तौबा की आयत नंबर 100 में अल्लाह ताला ने तीन जमातों का तज़किरा किया और अल्लाह ने दो खुशखबरियां सुनाई है। पहली जमात अंसार सहाबा की जिन्होंने इब्तदाई दौर में ईमान लाया, दूसरी जमात मुहाजरीन सहाबा की जिन्होंने इब्तदाई दौर में ईमान लाया, और उसके बाद अल्लाह ने मुताखिरीन सहाबा और उनके नक्शे कदम पर चलने वाले तमाम लोगों का तज़किरा किया। ये तीन जमातों का अल्लाह ने बयान किया और अल्लाह ने खुशखबरी क्या सुनाई? अल्लाह ने खुशखबरी ये सुनाई कि अल्लाह ताला ने इनके लिए नहरों वाली जन्नत तैयार करके रखा है और अल्लाह ताला ने इनके लिए बड़ी कामयाबी तैयार करके रखी है। तो इस आयत करीमा में तीन जमातों का तज़किरा है, अंसार सहाबा, मुहाजरीन सहाबा जो इब्तदाई दौर में ईमान लाते हैं, और वो तमाम लोग जो इनके रास्ते पर चलने वाले हैं, मुताखिरीन सहाबा का भी। और अल्लाह ने दो खुशखबरी सुनाई, उनके लिए अल्लाह ने मगफिरत तैयार करके रखी है, अल्लाह ने उनके लिए जन्नत तैयार करके रखी है, और ये जन्नत ही उनके लिए सबसे बड़ी कामयाबी है जो हमेशगी वाली जन्नत है। ऐसे ही अल्लाह ताला ने सहाबा की तारीफ करते हुए
सहाबा की तारीफ करते हुए जंगे तबूक के मौके पर इरशाद फरमाया, आप सूरह तौबा की तिलावत करें। आयत नंबर 117 में अल्लाह ताला ने कहा, लकद ताब अल्लाहु अला नबी वल मुहाजिरीन वल अंसार अल्लजीना तबऊहु फी साअतिल उस्र मिन बाद मा कादा यज़ीगु कुलूब फरीक मिनहुम थुम्मा ताबा अलैहिम इन्नहु बिहिम रऊफुर रहीम। अल्लाह ताला ने कहा कि अल्लाह ने तौबा कबूल कर ली, अल्लाह ने माफ कर दिया, अल्लाह ताला ने बख्श दिया। किसे? नबी को, मुहाजरीन सहाबा को और अंसार सहाबा को। अल्लाह ने यहां उनकी बख्शिश का ऐलान किया है। इस बात को याद रखिएगा, मैं आगे चल के आपसे पूछने वाला हूं इंशाअल्लाह कि अल्लाह ताला ने सूरह तौबा की आयत नंबर 117 में सहाबा की बख्शिश, उनकी मगफिरत और उनके गुनाहों को माफ करने का अल्लाह ने वादा किया। कब? फी साअतिल उस्र, तंगी की हालत में, जब मुसलमान बड़े परेशान हाल थे। इन लोगों ने अपनी जान की कुर्बानी दी, अपने माल की कुर्बानी दी, अपनी सारी चीजों को दीन इस्लाम की सरबलंदी के लिए, इस्लाम के किले को मजबूत करने के लिए लुटा दिया। तो अल्लाह ने यह वादा किया कि ये सहाबा ऐसे हैं जिनके गुनाहों को अल्लाह ताला ने माफ कर दिया है। और आगे आइए, कुरान मजीद की तिलावत कीजिए, सूरह नमल की आयत नंबर 59 पढ़िए। अल्लाह ताला कहता है, قل الحمد لله وسلام على عباده الذين اصطفى, कह दीजिए तमाम तारीफें अल्लाह के लिए है। बड़ी जामे आयत है, सहाबा की फजीलत में बड़ी जामे आयत है। अल्लाह कह रहा है قل الحمد لله, ऐ नबी आप ऐलान कीजिए कि सारी तारीफें अल्लाह के लिए है। وسلام على عباده الذين اصطفى, और अल्लाह की तरफ से सलामती है, अल्लाह की तरफ से अमन है। किन के लिए? अल्लाह के चुने हुए बंदों के लिए। या अल्लाह, जब इस हदीस के, जब इस आयत करीमा के मुतालिक अब्दुल्लाह इब्ने अब्बास रदी अल्लाह ताला अन्हो का अगर हम कौल पढ़ें तो अब्दुल्लाह इब्ने अब्बास रदी अल्लाह ताला अन्हुमा फरमाते हैं कि इससे मुराद सहाबा इकराम है जिन्हें अल्लाह ताला ने अपने नबी का सहाबी बनने के लिए चुन लिया। अल्लाह ने क्या कहा? अल्लाह की सलामती हो, अल्लाह की तरफ से अमन हो उन बंदों पर जिन्हें अल्लाह ताला ने चुन लिया। तो अब्दुल्लाह इब्ने अब्बास रदी अल्लाह ताला अन्हुमा कहते हैं इससे मुराद सहाबा की जमात है जिन्हें अल्लाह ताला ने चुन लिया। और यही बात इमाम इब्ने जरीर तबरी रहमहुल्लाह ने जामिउल बयान के अंदर और इमाम इब्ने तैमिया रहमहुल्लाह ने मिनहाजुस सुन्ना में नकल किया कि इमाम जरीर तबरी फरमाते हैं वो बंदे जिन्हें अल्लाह ने चुन लिया, वो बंदे जिनका अल्लाह ने इंतखाब किया, वो बंदे जिन्हें अल्लाह ने पसंद किया, वो कोई और नहीं सहाबा की जमात है। या अल्लाह, या अल्लाह, अब्दुल्लाह इब्ने उमर रदी अल्लाह ताला अन्हुमा बड़ी जामे बात कहते हैं इसी आयत के मुनासिबत से। हिलियतुल औलिया में इमाम गजाली रहमहुल्लाह ने अब्दुल्लाह इब्ने उमर रदियल्लाहु ताला अन्हु के कौल को नकल किया। आप कहते हैं, मन कान मुस्तन्नन फलयस्तन्न बिमन कदमात, तुम में से अगर कोई किसी की सुन्नत पर चलना चाहता है तो उनकी सुन्नत पर चले जो फौत हो गए। उलाइका अस्हाब मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ये कौन है? अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अस्हाब हैं। अबर रोहा कुलूबन, उम्मत में सबसे पाकीदा और साफ दिल इन्हीं सहाबा का था। अमकहा इल्मन, और इल्म के एतबार से सबसे ज्यादा इनके पास गहराई पाई जाती थी। वह अकल्लुहा तकल्लुफन, और दीनी मामलात को सीखने में सहाबा इकराम बहुत कम तकल्लुफ किया करते थे। इख्तारहुमुल्लाहु लिसुहबति नबीही सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, इन सहाबा को अल्लाह ताला ने अपने नबी की सोहबत के लिए चुना और अपने नबी का सहाबी बनाया। जरा गौर करें कि सहाबा को अल्लाह ताला ने चुना किस लिए? ताकि ये नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथी बने, आपके दीन की दावत में आपके मददगार बने, इस्लाम के किले को मजबूत करने वाले बने, अल्लाह के दीन के परचम को लहराने वाले बने और कयामत तक आने वाले लोगों के लिए दीन की दावत को पहुंचाने वाले बने। ऐसे ही आप आइए, हम देखते हैं कि अल्लाह ताला ने कुरान मजीद के अंदर सूरतुल फतह के अंदर आयत नंबर 29 में सहाबा इकराम रदी अल्लाह अन्हुम के सात फजाइल का अल्लाह ने तज़किरा किया है। अगर हम कुरान की तिलावत करें, सूरतुल फतह पढ़ते हैं
तो अल्लाह ताला ने सूरतुल फतह की आयत नंबर 29 में सहाबा के 7 फजाइल का तस्किरा किया है। अल्लाह ने कहा मुहम्मदुन रसूलुल्लाह والذين معه اشداء على الكفار رحماء بينهم تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا। अल्लाह ताला ने कहा कि ये मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सहाबी आपके साथी कैसे हैं, ये अहले कुफर पर बड़े सख्त हैं लेकिन आपस में बड़े नर्म दिल हैं, आपस में दूसरे मुसलमान भाई के लिए अपने दिल में नरमी का पहलू रखने वाले हैं, आप इन्हें हमेशा रुकू और सुजूद की हालत में देखते हैं। सहाबा के फजाइल को अल्लाह ने आगे बयान किया, ये अल्लाह ताला का फजल और उसकी रजामंदी के तालिब रहते हैं और सजदों की वजह से इनकी पेशानियों पर निशान नुमाया है। सहाबा इकराम का शर्फ ये अल्लाह ने आगे बयान किया कि इनकी मिसालें तौरात इंजील के अंदर अल्लाह ताला ने भी बयान की और कुरान मजीद में भी अल्लाह ताला ने इनकी फजीलत बयान की। और आगे अल्लाह ताला ने कहा कि सहाबा की मिसाल उन खेतियों की तरह है जो पहले कमजोर थी लेकिन बाद में वो मजबूत हो गई, जिन्हें कुफार देख करके बड़ा नाक और मुंह चढ़ाते हैं। सहाबा शुरू में कमजोर थे लेकिन अल्लाह ताला ने उनकी मदद की, दीन पर उन्हें साबित कदम रखा, नबी की सोहबत के लिए चुना, नबी का दीन पहुंचाने के लिए चुना, तो सहाबा इकराम रदियल्लाहु अन्हुम मजबूत हुए, ताकतवर हुए। तो सूरतुल फतह की आयत नंबर 29 की अगर हम और आप तिलावत करें तो अल्लाह ताला ने सहाबा इकराम रदियल्लाहु अन्हुम के 7 सिफात का तस्किरा किया है। आइए जरा उस हदीस की तरफ चलते हैं जिसे इमाम मुस्लिम ने अबू मूसा अशारी रदियल्लाहु ताला अन्हु से अपने सही के अंदर रिवायत किया है और हदीस बड़ी जामे हदीस है। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा अन्नुजूमु अमनतुन लिस्समाई, के ये जो सितारे हम आसमानों में देखते हैं ये आसमान के लिए अमन का जरिया है और जब ये सितारे झड़ जाएंगे तो अल्लाह ने जो वादा किया वो वादा पूरा होगा। और आगे कहते हैं कि मैं अपने सहाबा के लिए अमन का जरिया हूं, जब मैं दुनिया से चला जाऊं तो मेरे सहाबा उन हालात से दो चार होंगे जिनका उनसे वादा किया गया है। और आगे आप कहते हैं कि मेरे सहाबा मेरी उम्मत के लिए अमन का जरिया है, अगर सहाबा चले गए तो उम्मत से जिन फितनों का वादा किया गया है उम्मत उन फितनों से दो चार होगी। ये सहाबा की फजीलत है कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि अगर सहाबा इस दुनिया से चले गए तो उम्मत के लोगों से जिन चीजों का वादा किया गया है, जिन फितनों का वादा किया गया है, उम्मत के लोग उन फितनों में पड़ जाएंगे। मेरे भाई ये 3 आयतें करीमा और एक अब्दुल्ला इब्ने उमर रदियल्लाहु ताला अन्हुमा का कौल और ये सही मुस्लिम की हदीस मैंने जो आपके सामने बयान की, इससे कम अज कम हर ईमान वाले बंदे को इतनी बात तो समझ में आई होगी कि सहाबा की फजीलत मुस्तहकम है, मुसल्लम है, जिसे कुरान और हदीस ने बयान किया है। सबको यह बात समझ में आई? जी समझ में आई, अल्हम्दुलिल्लाह। अब एक मेरा सवाल है आप सबसे कि जब उम्मत के अंदर जितने लोग पाए जाते हैं वो सारे लोग इस बात के दावेदार हैं कि उनका अमल कुरान और सुन्नत पर है, उसके बावजूद भी आज सहाबा के मुशाजरात उनकी आपस के इख्तलाफात को उठाकर बाद लोग सहाबा को अपने तानो तशनी का निशाना बनाते हैं, उसके वजूहात क्या है? मेरे भाई कभी आपने गौर करने की कोशिश की? जी मैं आप सबसे पूछ रहा हूं, आप सब मेरी बात सुनाई दे रही है आप लोगों को? जी तो सारे लोग जितने भी मसलक के किसी भी मकतबे फिक्र का हो उस शख्स का दावा यह है कि वो कुरान और हदीस पर है और उसकी दावत भी कुरान और हदीस की है, उसके बावजूद हम देखते हैं कि अहले सुन्नत वल जमात का नाम लेकर बहुत सारे मुसलमान
सहाबा इकराम रज़ियल्लाहु अन्हुम को अपनी जबान दराजियों से बचाते नहीं, बल्कि अपनी जबान को सहाबा के हक में दराज करते और उन पर तानो तशनी करते हैं। इसकी बुनियादी वजह क्या है, आइए मैं आपको खुद इसका जवाब देता हूं। दो वाकयात मैंने यहां नकल किए हैं, आपसे गुजारिश है कि जरा ध्यान से यह वाकया सुनिए, तब आपको यह बात और यह मसला समझ में आएगा कि लोग सहाबा के बाहिमी इख्तलाफात को लेकर के सहाबा पर क्यों जबान दराजिया करते हैं। सबसे पहला वाकया, इमाम सियूती रहमहुल्लाह ने अल्लामा अद-दिनियावी रहमहुल्लाह से एक सवाल किया कि लोग सबसे ज्यादा सहाबा को क्यों निशाना बनाते हैं। अल्लामा दिनियावी रहमहुल्लाह इसका जवाब देते हैं कि कुछ जिंदीक जमा हुए, कुछ जिंदीक जमा हुए, उन लोगों ने आपस में फैसला किया कि मुसलमानों के नबी को बुरा भला कहा जाए। देखिए, कुछ जिंदीक जमा हुए और आपस में उन्होंने फैसला किया कि मुसलमानों के नबी को गालियां दी जाए, बुरा भला कहा जाए। तो उन जिंदीकों का जो सरदार था वो कहता है कि अगर तुमने मुसलमानों के नबी को गालियां दी तो लोग तुम्हें कत्ल करेंगे, तुम्हें जान से मार देंगे। वो सारे रुक गए। उसके बाद इन्होंने क्या कहना शुरू किया, वो कहते हैं कि अगर नबी को बुरा भला नहीं कह सकते तो कम अज कम नबी के सहाबा को गालियां दो, नबी के सहाबा को गालियां दो, नबी के सहाबा पर जबान दराज करो और उनकी आपस की जो लड़ाइयां और जो मुआमलात हुए हैं उन मुआमलात को उठा करके सहाबा को बुरा भला कहो, उन पर तबर्रा करो। और उसके बाद इन्हीं लोगों ने सबसे पहले यह बात कही कि हजरत अली रदियल्लाहु ताला अन्हो के अलावा नऊद बिल्ला सारे सहाबा काफिर हो गए थे नबी के वफात के बाद। सबसे पहले इन लोगों ने यह बात की और इन्हीं का यह कहना था कि जिब्रील अलैहि सलाम जब नबुवत लेकर के आए थे तो हजरत जिब्रील से गलती हुई, अली को नबुवत देने के बजाय मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को नबुवत और रिसालत दे दी। आपको अगर यह कौल देखना हो तो मिफ्ताहुल जन्ना नामी बड़ी मशहूर किताब है, उसके सफा नंबर 127 पर आप जाकर के देख सकते हैं इंशाअल्लाह। दूसरा वाकया, ये तो पहला वाकया था कि सबसे पहले जिंदीकों ने अपनी जबान को सहाबा पर खोला। दूसरा वाकया, खतीब बगदादी रहमहुल्लाह ने तारीख बगदाद में इस वाकये को बड़े तफसील से बयान किया है। आप कहते हैं कि एक दिन मदीना तैयबा के गवर्नर अब्दुल्ला बिन मुसाब फरमाते हैं कि खलीफा महदी ने अब्दुल्ला बिन मुसाब से पूछा कि जो लोग सहाबा की तनकीस करते हैं, जो सहाबा पर जबान दराज करते हैं, इनके बारे में तुम्हारी क्या राय है, तुम्हारी क्या राय है, तुम क्या कहना चाहते हो। तो अब्दुल्ला इब्ने मुसाब रहमहुल्लाह फरमाते हैं, मैंने कहा कि वो सारे लोग, कोई भी हो, कोई भी हो, वो कहते हैं वो सारे लोग जो सहाबा पर जबान खोलते हैं ये जिंदीक हैं, क्योंकि इन्हें नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के तनकीस करने की हिम्मत ना बनी। जब इनसे नबी की तनकीस की हिम्मत ना बनी तो इन लोगों ने सहाबा को बुरा भला कहना शुरू किया ताकि लोगों को मालूम हो जाए कान यसहबु सहाबत सू, अल्लाह के नबी बहुत बुरे लोगों के साथ जिंदगी गुजारा करते थे। या अल्लाह, ये सहाबा पर जबान दराजियों की बुनियादी वजह यह है। और वो जबान दराजी करने वाला कोई भी हो, कोई भी हो मेरे भाई, आप एक चीज याद रखें, बाद लोगों ने अपने सर पर अहले सुन्नत का लेबल लगा लिया है और हमारे नौजवान उन्हें आज अहले सुन्नत के किबार ओलमा में शुमार करते हैं, किबार ओलमा में। मैं अपने अहले हदीस नौजवानों की बात करता हूं, मैं दूसरों की बात नहीं करता, मैं अपने अहले हदीस नौजवानों की बात करता। आपने एक नाम सुना होगा, इंजीनियर
क्या नाम है इंजीनियर? अली मिर्जा। ये बड़ा मशहूर है, ये पड़ोसी मुल्क का रहने वाला है। बाद नौजवान और एक नौजवान मुझसे आकर के कहता है कि शेख हमें अली मिर्जा इतना पसंद है कि बंदा जब हदीसों को कोड करता और हदीस के नंबरात बताता और ये वो सारी बातें उसने सुना दी। या अल्लाह, ये अहले हदीस है जिसने ये बात की। अक्सरियत अहले हदीस नौजवानों की, मैं ये बताना चाहता हूं आज के इस स्टेज से कि सुनो के सुनो, ये इंजीनियर अली मिर्जा ये वही शख्स है जिसने तुम्हारे रूहानी मामू हजरत माविया रदी अल्लाह ताला अन्हों पर जबान दराज की है। वैसे ही मुल्क हिंदुस्तान में एक नदवी साहब है, नाम लेना नहीं चाहता, उन्होंने किताब लिखी सहाबा को पहचानिए, और उस किताब में हजरत माविया रदी अल्लाह ताला अन्हों पर जबान दराज की। कई ममालिक में, कहीं गालिबन कुवैत या कतर में, जब उन्होंने अपनी जबान सहाबा पर खोली, हुकूमत वहां की उस इस्लामी मुल्क की हुकूमत ने उन्हें 1 से 2 घंटे के अंदर वही मुल्क से उन्हें हिंदुस्तान को वापस भेजा। ये वाकयात झूठे नहीं है, अखबारात रसायल जरायद भरे पड़े हैं। यूट्यूब पर जाइए, नदवी साहब के बयान सुनिए, हजरत माविया रदी अल्लाह ताला अन्हों पर जबान दराज करते हैं। मैं कहना चाहता हूं, जब माविया रदी अल्लाह ताला अन्हों की बात आई है तो मैं सहाबा का एक अदना सा खादिम होने की हैसियत से कहता हूं कि बाज लोगों ने लफ्ज़े माविया का माना यह बतलाया है कि रात के अखीर वक्त में एक सितारा रोशन होता है। जरा गौर से सुनना मेरे भाइयों, और उन सब को जाकर के यह बतलाओ जो हमारे रूहानी मामू कातिबे वही हजरत माविया से बुग्द रखने वाले हैं, जिनके दिलों में हसद है, जिनकी गलाजतें, जिनके हसद गाहे बगाहे स्टेजों से सामने आते रहती हैं, कि बाद अहले लुगत ने माविया का माना यह बतलाया है कि एक ऐसा सितारा है माविया जो रात के आखिरी पहर में आसमान पर चमकता है, और गली कूचे के जो कुत्ते हैं उस सितारे को देख करके भौंकना शुरू कर देते हैं, उसकी चमक उनसे बर्दाश्त नहीं होती। और दर हकीकत हजरत माविया वाकई वो सितारे हैं जिनका नाम सुनने के बाद राफजियत के ऐवान में, जिनका नाम सुनने के बाद वो सारे नीम राफजी जिन्होंने माथे पर अहले सुन्नत का लेबल लगाया है, इनकी राफजियत बाहर आती है, इनकी राफजियत सामने आती है, और ये मजबूर हो जाते हैं। नहीं कुछ तो बाद रिवायतों की मनमानी तावील करके, बाद रिवायतों की मनमानी तावील करके हजरत माविया रदी अल्लाह ताला अन्हों पर ये जबान दराज करते हैं। इन्हें बतलाओ कि तुम्हारी हैसियत भी हम अहले सुन्नत वल जमात के नजदीक गली के उन कुत्तों से ज्यादा नहीं जो माविया जैसे सितारे को देख करके भौंका करते हैं। यह हमारा अकीदा है, यह हमारा मनहज है, यह हमारा ईमान है मेरे भाइयों। मैं आपको बतलाऊं, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सहाबा इकराम रदी अल्लाहु अन्हुम के ताल्लुक से फरमाया, जैसा कि सही बुखारी और सही मुस्लिम की रिवायत है, आप कहते हैं ला तसुब्बु असहाबी, तुम मेरे सहाबा को गालियां ना दो। तुम में का एक आदमी अगर उहद पहाड़ के बराबर भी सोना खर्च कर दे और सुनते जाए, हाफिज इब्ने हजर अल अस्कलानी रहमहुल्लाह ने एक रिवायत नकल की है, कहते हैं कि अल्लाह के नबी ने फरमाया कि तुम में का एक आदमी रोजाना उहद पहाड़ के बराबर सोना खर्च करे। दोनों बातें हैं, उहद पहाड़ के बराबर सोना खर्च करे या रोजाना उहद पहाड़ के बराबर सोना खर्च करे। सहाबा ने अल्लाह के राह में जो एक मुट्ठी आधा मुद खर्च किया है उसके बराबरी को नहीं पहुंच सकते। यह है सहाबा की फजीलत। और याद रखें, कोई भी हो कायनात के अंदर अगर वो सहाबा की तनकीस करता है, अल्लाह की कसम कहता हूं वो जिंदीक है, वो छुपा हुआ राफजी है, वो अपने रफ्ज को और अपने राफजियत को जाहिर नहीं करता। लेकिन जब हजरत माविया की बारी आती है, अहले ईमान के खालू की बारी आती है, अल्लाह की कसम कहता हूं इनकी राफजियत और इनकी मुनाफिकत खुल के आती है। आपको मैं एक चीज बतलाऊं,
शायद आपके जहन में यह बात हो, सबसे पहले सहाबा पर किसने जबान दराजी की थी? आप में से किसी को पता है? इन जिंदीकों के अलावा नबी के जमाने में? जी, सबसे पहले ये आज जो सहाबा पर जबान दराजियां करते हैं, ये उसी की नस्ल है जिनकी जबानें आज सहाबा पर खुलती हैं। सबसे पहले हम अहले ईमान की मां उम्मुल मोमिनीन रदी अल्लाह ताला अन्हा, उम्मुल मोमिनीन आयशा सिद्दीका रदी अल्लाह ताला अन्हा पर मुनाफिकों ने अपनी जबान को खोला था, जिस फितने में बाद अहले ईमान भी पड़ गए थे ला इल्मी की वजह से। ये सहाबा पर जबान दराजिया ये आज की बात नहीं है। ये अली मिर्जा, ये इसहाक जहल्लुमी, ये नदवी साहब और इनके जैसे सारे लोग, ये उसी अब्दुल्ला बिन उबै बिन सलूल की नक्शे कदम पर चल रहे हैं, जिस अब्दुल्ला बिन उबै बिन सलूल ने सबसे पहले उम्मुल मोमिनीन आयशा सिद्दीका रदियल्लाहु ताला अन्हा पर बदकारी का इल्जाम लगाया था। आइए मैं आपको बतलाऊं कि सहाबा के बारे में हम अहले सुन्नत वल जमात का क्या अकीदा है, सहाबा के बारे में हम अहलुल हदीस का क्या मौकिफ है। मैं आज उलमा की मौजूदगी में उनकी ताईद चाहता हूं अपने इन मवाकिफ पर जो मैंने यहां नकल किए हैं, कि अगर मेरी बात गलत हो तो बिला झिझक आप मुझे खींच करके यहां से हटा दें। हम अहले सुन्नत वल जमात का, हम अहलुल हदीस का, चाहे हम अहलुल हदीस के किसी भी तबके से ताल्लुक रखते हो, हमारा ये अकीदा है, हमारा ये ईमान है कि सारे सहाबा सच्चे हैं। ये हमारा ईमान और अकीदा है, सारे सहाबा सच्चे हैं। अल्लाह ताला ने उनकी सच्चाई और अदालत को अपनी किताब में बयान किया है और अल्लाह ताला ने सारे सहाबा से खैर और भलाई का वादा किया है। यह हमारा ईमान और अकीदा है कि सारे सहाबा क्या है, सहाबा क्या है, सहाबा सच्चे हैं, क्या है, क्या है, सच्चे हैं। अल्लाह ने उनसे भलाई का वादा किया है, उनकी अदालत, उनकी सच्चाई किसी और ने नहीं, सातों आसमान के ऊपर अर्श पर से रब्बे कायनात ने बयान की है। आप कुरान पढ़िए, अल्लाह ताला कुरान मजीद सूरतुल हदीद की आयत नंबर 10 में इरशाद फरमाता है, ला यस्तवी मिनकुम मन अनफक कबल अल्फतह وقاتل اولئك اعظم درجه من الذين انفقوا من بعد وقاتلوا وكلا وعد الله الحسنى والله بما تعملون خبير। के जिसने फतह मक्का से पहले अल्लाह के राह में खर्च किया वो बहुत अजर वाले हैं, वो बहुत अजर अजीम वाले हैं, और जिन लोगों ने उनके बाद खर्च किया वो उनके मकाम व मर्तबे को नहीं पहुंच सकते। लेकिन याद रखो, कुल्लन वाद अल्लाहुल हुस्ना, अल्लाह ने सारे सहाबा से, चाहे वो फतेह मक्का से पहले खर्च करने वाले हो या फतेह मक्का के बाद खर्च करने वाले हो, चाहे उस सहाबी ने नबी की सोहबत में एक दिन गुजारा हो या अपनी जिंदगी का एक बड़ा अरसा गुजारा हो, अल्लाह ने कहा इन सारे सहाबा के साथ अल्लाह ताला ने भलाई का वादा किया है। और ऐसे ही सूरतुल अंबिया की आयत नंबर 101 में अल्लाह ने कहा, इन्नल लजीना सबकत लहुम मिनल हुस्ना उलाइका अनहा मुबअदून, कि अल्लाह ने जिनसे भलाई का वादा किया, जैसा कि मैंने आपको बताया कि अल्लाह ताला ने सहाबा से भलाई का वादा किया है, यहां अल्लाह कह रहा है कि जिन जिन सहाबा से अल्लाह ने भलाई का वादा किया, उलाइका अनहा मुबअदून, ये जहन्नम से दूर रहने वाले हैं, ये जहन्नम से दूर रहने वाले हैं। और मैं आपको बताऊं, इमाम इब्ने हजम ने अल इसाबा फी मारिफतिस सहाबा में और इमाम बैहकी ने अल एतिकाद वल हिदाया इला सबीली रिशाद अला मदहबी सलफ व असहाबिल हदीस नामी किताब के अंदर लिखा है, कुल्लुहुम मिन अहलिल जन्नत कतआ, सारे सहाबा कतई तौर पर जन्नती है, चाहे उस सहाबी ने नबी की सोहबत में एक लम्हा गुजारा हो या नबी के बाद 100 साल जिंदा रहा हो, अगर ईमान पर उसकी मौत हुई है वो सारे सहाबा जन्नती है। अब मेरा एक सवाल है, और ये सवाल मेरा नहीं, हर अहले हदीस का ये सवाल होना चाहिए, हर उस शख्स का ये सवाल होना चाहिए जो अपना अपने आप को अहले सुन्नत वल जमात का एक फर्द मानता है। आप मानते हैं कि आप अहले सुन्नत वल जमात में से हैं? जी मानते हैं। हाँ, तो ये सवाल याद रखना, आप ये सवाल याद रखना, हमारा ये अकीदा है
कि रब ने कुरान में अपनी सिफत अलीम बयान की है कि अल्लाह ताला जो हो गया, जो हो रहा, जो होने वाला है, हर चीज को जानता है। जब अल्लाह को इस बात का इल्म था कि सहाबा बाद में लड़ेंगे, उनकी चपकलिशें होंगी, आपस में इख्तलाफात होंगे, तो क्या अल्लाह को यह नहीं मालूम था कि इनके साथ भलाई का वादा नहीं करना था, जन्नत का वादा नहीं करना था? ये जालिमीन, ये सहाबा पर जबान दराज करने वाले, ये रब के इल्म में दर हकीकत रब को तोहमत लगाते हैं, क्योंकि रब को इस बात का इल्म है कि क्या हुआ, क्या होने वाला है, और कयामत तक के सारे उमूर अल्लाह ताला बखूबी जानता है। जब अल्लाह ने सहाबा की अजमत बयान की, अल्लाह ने उनसे भलाई के वादे को बयान किया, अल्लाह ने उनसे मगफिरत का वादा किया, अल्लाह ने उनके गुनाह जब माफ किए, तो ये मिर्जा, ये नदवी साहब, और ये इसहाक जहन्नुमी, और ये जालिमीन कौन होते हैं रब के इल्म में बात करने वाले, कौन होते हैं सहाबा पर अपनी जबान को दराज करने वाले? याद रखना, पूछना इनसे कभी मौका मिले तो, क्या तू रब को अलीम मानता है कि रब सब चीज जानने वाला है? अगर वो कह दे हां, तो उसे बतलाओ कि उस रब को इस बात का भी इल्म था कि सहाबा की आपस में लड़ाइयां होंगी, मुशाजरात होंगे, आपस में बदकलामी होगी, लेकिन उसके बावजूद अल्लाह ने कहा हमने सारे सहाबा को माफ किया और इनसे हमने जन्नत का वादा किया है। यह हमारा पहला मौकिफ है कि सहाबा सच्चे हैं, सारे सहाबा जन्नती हैं। दूसरा मौकिफ वो ये है कि सहाबा की जो लड़ाइयां, चाहे वो जंगे जमल हो, जंगे सिफीन हो, या आपस में कोई भी बात बिगड़ी हो, वो सारे के सारे उमूर इज्तिहादी मामलात थे। याद रखें, इनकी जब बारी आती है, बड़े बड़े मौलवियों को हमने देखा है, जब उनके मौलवियों से गलती होती है तो मौलवी फौरन वो हदीस जो अबू हुरैरा रदियल्लाहु ताला अन्हु और अब्दुल्लाह इब्ने अम्र इब्ने आस रदियल्लाहु ताला अन्हुमा से मरवी है, जिसे इमाम बुखारी और इमाम मुस्लिम ने जिक्र किया, इदा इज्तहदल हाकिमु फअसाब फलहु अजरान व इदा इज्तहदा फअख्ता फलहु अजरुन वाहिदुन, के कोई हाकिम जब किसी मामले में इज्तिहाद करे, कोशिश करे, दलाइल को सामने रख के फैसला करे, अगर वो सही है तो अल्लाह उसे दोहरा अजर देता है, और जब गलती हो जाए उससे तो अल्लाह ताला उसके इज्तिहाद के लिए उसे एक अजर देता है। ये सारे जितने हैं मुआशरे के अंदर और मुल्क और दुनिया भर में, ये जितने सहाबा के दुश्मन बैठे हैं, जब इन्हें बतलाओ कि तेरे इमाम ने फला गलती की है, वो आपको यह हदीस सुनाएगा, यह हदीस सुनाएगा, इमाम मुश्तहिद है, गलती हो गई, गलती हुई तो एक अजर तो मिलता ही है, आखिर यह हदीस सहाबा के लिए क्यों नहीं, यह हदीस हजरत माविया के लिए क्यों नहीं, यह हदीस उम्मुल मोमिनीन आयशा के लिए क्यों नहीं, यह हदीस तलहा और जुबैर के लिए क्यों नहीं रदियल्लाहु अन्हुम वर्दा, के उन्होंने भी इज्तिहाद किया और इज्तिहादी गलती हुई, जबकि अल्लाह ताला ने उनसे यह वादा कर दिया है कि अल्लाह ताला उनके सारे गुनाहों को माफ करने वाला है। तो सहाबा से जो गलतियां हुई वो इज्तिहादी गलतियां हुई। और जरा आइए हम अपना मौकिफ बतलाएं कि मुशाजरात सहाबा के बारे में हमने क्या सोचा है, हमारी फिक्र क्या है। सबसे पहले उमर इब्ने अब्दुल अजीज रहमहुल्लाह का कौल सुनिए, किसी ने उनसे पूछा कि जो लोग जंगे सिफीन में शरीक हुए थे, जो लड़ाई हजरत अली और हजरत माविया के दरमियान हुई, आपकी उनके बारे में क्या राय है? या अल्लाह, आज का मौलवी कहीं स्टेज दे दीजिए उसे। वो नदवी साहब को स्टेज मिली, गलाजत बाहर आनी शुरू हो गई। उमर बिन अब्दुल अजीज से सीखो, उमर बिन अब्दुल अजीज रहमहुल्लाह कहते हैं, तिल का दिमा उन तहर अल्लाह मिन्हा यदैया फला उहिब्बु अन अखदब लिसानी बिहा, वो सहाबा के खून थे जिनसे अल्लाह ने मेरे हाथों को पाक रखा, मैं अपनी जबान को इस बारे में गंदा करना नहीं चाहता। या अल्लाह, वो खामोशी इख्तियार करते थे, वो बहसबाजी नहीं किया करते थे, वो इनके तरह तकियाबाज नहीं थे के मुंह पर राम राम और बगल में छुरी वाला मसला नहीं था उनके, वो सीधी बात करते थे। उन्होंने कहा कि वो जो खून बहे, अल्लाह ने मेरे हाथों को उससे बचाया है, मैं जबान क्यों गंदा करूं? और आज ना इनके हाथ बचे हैं ना इनके जबान बचे हुए हैं सहाबा इकराम से। और आगे आइए, अइम्मा अरबा आज जिनकी तकलीद का दौर दौरा दुनिया के अंदर है, उनमें इमाम शाफई रहमहुल्लाह अपने शागिर्द को नसीहत करके कहते हैं, या रबी
ला तखुदन्ना फी असहाब रसूलिल्लाह फइन्ना खस्मक नबी गदा। या अल्लाह, इससे बड़ी बात शायद किसी ने कही हो। जरा गौर से सुने आप कि इमाम शाफी अपने शागिर से कहते हैं, ए रबी, सहाबा के बारे में जबान दराजी ना करना, अपनी जबान को लंबी ना करना, सहाबा की तनकीस और बुराई ना बयान करना। के इमाम शाफ़ई रहमहुल्लाह अपने शागिर्द हजरत रबी रहमहुल्लाह को मुखातब करके कहते हैं, ए रबी, तुम अस्हाब रसूल के मुतालिक अपनी जबान को दराज न करना, अस्हाब रसूल को बुरा भला न कहना, अस्हाब रसूल पर तबर्रा न करना, अस्हाब रसूल को गालियां न देना, क्योंकि कयामत के दिन अपने अस्हाब के तरफ से तुम्हारे मुकाबले में नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम लड़ने के लिए खड़े रहेंगे। उससे बड़ा बदबख्त कौन हो सकता है? वो इसहाक जहल्लुमी जो पड़ोसी मुल्क में एक जगह है जहल्लुम जहां का रहने वाला है, वो मिर्जा इंजीनियर अली मिर्जा नदवी साहब और वो सारे लोग, या अल्लाह, जो सहाबा पर अपनी जबान को दराज करते हैं, उन्हें यह समझना चाहिए कि आज हम दुनिया में अपनी चर्ब जबानी से सहाबा पर जबान दराज तो कर सकते हैं, लेकिन कयामत के दिन हमारी मुखालिफत में हमारे बिलमुकाबिल नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खड़े होंगे। हजरते इमाम शाफी रहमतुल्लाह एक मकाम पर और कहते हैं कि मैंने लोगों को सबसे ज्यादा अगर किसी मसले में आजमाया जाता हुआ देखा तो सहाबा के मसले में, और आगे कहते हैं कि ये तो सहाबा के लिए खैर है, वो दुनिया से चले गए, उनके अजर का सिलसिला खत्म हो गया था, लेकिन ये जालिमीन अपनी जबानों को खोलकर सहाबा के लिए अजर इकट्ठा किया करते हैं। ये दुनिया में जो कुछ भी कहते हैं, कयामत के दिन अल्लाह ताला इनको सहाबा के सामने लाएगा और अल्लाह ताला उनको पूरा पूरा बदला अता फरमाएगा। इमाम अहमद रहमहुल्लाह के ताल्लुक से इमाम अबू बकर अलमरवजी रहमहुल्लाह फरमाते हैं कि इमाम अहमद से पूछा गया कि हजरत अली और हजरत माविया के बारे में आपकी क्या राय है, इन दोनों के दरमियान जंग हुई थी। आप कहते मा अकूल फीहा इल्ला हुस्ना रहमहुल्लाह अजमईन, मैं अली और हजरत माविया के बारे में जब बात करूंगा तो खैर की बात करूंगा, उनके बारे में अच्छा गुमान रखता हूं और अल्लाह ताला उन तमाम पर रहम फरमाए। इमाम अबू हनीफा रहमहुल्लाह कहते हैं कि हम तमाम सहाबा से मोहब्बत करते हैं, तमाम सहाबा से, चाहे वो अदना सहाबी हो या आला सहाबी, कम उम्र सहाबी हो या उम्र दराज सहाबी हो, हम सारे सहाबा से मोहब्बत करते हैं और हम सहाबा को खैर के साथ याद किया करते हैं। तो ये हमारा मौकिफ कि हम सहाबा पर तबर्रा नहीं करते, हम सहाबा पर अपनी जबान को दराज नहीं करते, और जब तक मसलके अहले हदीस का एक बच्चा भी इस जमीन पर जिंदा है, इंशाअल्लाह उन सब का वो ताकुब करेगा जो सहाबा पर अपनी जबानों को दराज करते करेंगे करेंगे इंशाअल्लाह। जब तक जान में जान बाकी है, हमारे जिस्म में खून का एक कतरा है, हम किसी को सहाबा पर जबान खोलने नहीं देंगे, नहीं देंगे इंशाअल्लाह, नहीं देंगे इंशाअल्लाह। और एक आखिरी बात सहाबा के बारे में, इमाम तहावी रहमहुल्लाह ने अहले सुन्नत वल जमात का बड़ा बेहतरीन मौकिफ बयान किया है। अल्लाह रहम फरमाए और अल्लाह ताला ईमान और सेहत की जिंदगी दे हमारे उस्ताद मोहतरम दुक्तूर इब्राहिम साहब को। शेख ने बड़ी मेहनत से हमें अकीदा पढ़ाया, पूरी दुनिया के अंदर शेख के तलबा आज दावत दीन का काम कर रहे हैं। शेख ने यह अकीदा पढ़ाया था कि इमाम तहावी कहते हैं नुहिब्बु असहाब रसूलिल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, कि हम अल्लाह के रसूल के असहाब से मोहब्बत करते हैं, उनमें से किसी की शान में गुलू नहीं करते और ना ही सहाबा में से किसी पर हम तबर्रा करते हैं, हम उन तमाम लोगों से बुग्ध रखते हैं,
हम उन तमाम लोगों से बुग्ध रखते हैं जो सहाबा से बुग्ध रखते हैं और सहाबा को खैर के साथ याद नहीं करते, और उन तमाम लोगों से मोहब्बत करते हैं जो सहाबा को खैर के साथ याद करते हैं। सहाबा से मोहब्बत करना ये दीन है, ईमान है, एहसान है, और सहाबा से नफरत करना ये कुफ्र है, ये निफाक है, और ये तुगयानी है। तो ये हमारा मौकिफ है मुशाजरात सहाबा के ताल्लुक से, ये हमारा अकीदा है मुशाजरात सहाबा के ताल्लुक से। आइए हम अल्लाह से दुआ करें कि अल्लाह रब्बुल आलमीन हमें और आपको तमाम अस्हाबे रसूल से मोहब्बत करने वाला बनाए। और ये दुआ कीजिए कि अल्लाह, अय अल्लाह, जो तेरे सहाबा के दुश्मन हैं, जो तेरे नबी के सहाबा के दुश्मन हैं, और वो जिनके दोस्त हैं, अल्लाह तू कयामत के दिन उनको उनके साथ उठाना, आमीन। और अल्लाह हम तेरे नबी के सहाबा के दोस्त हैं, उनसे मोहब्बत करने वाले हैं, अल्लाह तू कयामत के दिन हम सबको नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ और उनके असहाब के साथ उठाना। अल्लाह तू हमें असहाब के साथ उठाना, अल्लाह तू हमें असहाब के साथ उठाना। इलाहल आलमीन हम में जो परेशान हाल है अल्लाह तू उनकी परेशानियों को दूर फरमा दे। अल्लाह हम में जो बीमार हैं अल्लाह तू उन्हें शिफाए कामिल आजिल अता फरमा दे। इलाहल आलमीन हम में जो मकरूज हैं अल्लाह तू उन्हें कर्ज की अदायगी की तौफीक अता फरमा। इलाहल आलमीन तू जब तक दुनिया में जिंदा रख दीन इस्लाम पर, और हमारा खात्मा हो तो ईमानो इस्लाम की हालत में हो। आमीन वाखिर दावाना अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। वस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। भाई दो